अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं खान इलेक्ट्रिक चैनल। मेरा नाम है लियाकत अमीन। व्यूअर्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये एक डीसी स्टैंड फ़ैन है और इसके अंदर ये प्रॉब्लम आया हुआ है कि ये सिर्फ एक स्पीड पे चलता है। जैसे कि अभी हम आपको दिखाते हैं। अब ये मैंने एक पे कर दिया लेकिन ये नहीं चल रहा। दूसरे पे भी नहीं चल रहा। तो व्यूअर, इसमें ये फॉल्ट है कि ये 3 पे चलता है, 2 पे नहीं चलता और 1 पे नहीं चलता। तो व्यूअर्स, अभी इसको चेक करते हैं, इसको खोलते हैं और इस फॉल्ट को हम दूर कर देते हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो आप मेरे इस चैनल खान इलेक्ट्रिक चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो चलो शुरू करते हैं। व्यूअर्स, ये जो 2 तारें हैं ये बैटरी से आई है। 2 तारें, ये 2 तारें बैटरी से आई है। तो आपने ये करना है कि ये जो ब्लैक तार है, न्यूट्रल या माइनस तार जो है, ये वाली माइनस तार इसके ब्लैक तार के साथ कनेक्ट कर लेंगे। ये जो पंखे से निकली है ब्लैक तार और ये ब्लैक तार आपस में मिला देंगे। आपने देखा व्यूअर के पंखे से जो एक ब्लैक तार निकली है और एक जो बैटरी से आई हुई है एक तार है, इसको आपस में हमने जोड़ दिया। अब बाकी बच गई ये 2 तारें, बाकी बच गई ये 2 तारें। तो इन 2 तारों को हम इस सेलेक्टर के साथ लगा देंगे। तो ये जो बैटरी से आई हुई तार है, ये वाली बैटरी से आई हुई तार को हम इधर लगा देंगे सेलेक्टर के इस पॉइंट पे। ये बैटरी की तार है, प्लस तार, ये प्लस तार है बैटरी की। और ये जो तार है, ये जो पंखे से आई हुई है, इसको हम इसके साथ लगा देंगे, इस पॉइंट के साथ। ये ब्लैक तार डायरेक्ट गया, उसमें से एक इधर आ गया और ये इसके साथ। अभी इसको सोल्डरिंग करते हैं ताकि ये पक्का हो जाए। व्यूअर, इसको अच्छी तरह इस तरह टांगा करके फिर लगाना चाहिए। इसमें लीजिंग नहीं होनी चाहिए और ना ये गर्म होगी और दोबारा ये निकल सकती है। तो व्यूअर, आपने इस तरह ये कनेक्शन करने हैं। अभी इसको लगा देते हैं। लगा दिया है, अभी सेलेक्टर से लगा दिया, अब इसको फिट कर देते हैं। तो व्यूअर्स, अभी इसको चेक कर देते हैं।
ये 1 पे फुल स्पीड पे अभी चल रहा है। अभी 2 पे थोड़ी सी स्पीड कम हो गई। अभी उससे भी थोड़ी सी स्पीड कम हो गई। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।